सिर्फ मुंबई में ही नहीं पूरे देश में गणेश उत्सव की धूम है। अब उत्सव खत्म होने वाला है और गणपति की विदाई शुरू हो गई है। छोटे पर्दे के स्टार कलाकार भी गणपति विसर्जन के दौरान नाचते हुए दिख रहे हैं, खुशी मनाते हुए दिख रहे हैं। वहीं दोस्तों, मोहब्बतें की एक्ट्रेस दिव्यंका त्रिपाठी की कई वीडियो और तस्वीरें शेयर की है। इसमें वो आरती करती दिख रही है, दर्शन के लिए तैयार होती दिख रही है। वहीं एक वीडियो में हल्की बारिश ढोल पर झूमती नजर आ रही है। दिव्यंका त्रिपाठी के साथ उनके पति विवेक दहिया भी ढोल बजाते नजर आ रहे हैं। यही दोस्तों, विवेक और दिव्यंका ही नहीं कर रहे हैं ढोल की थाप पर कसौटी जिंदगी के एक्टर पार्थ को भी अपने दोस्तों के साथ नाचते हुए देखा जा सकता है। देश भर में गणेश चतुर्थी बहुत धूमधाम से मनाई जा रही है। दोस्तों, इस बार कई सेलिब्रिटीज अपने घरों में इको फ्रेंडली भगवान गणेश की मूर्ति लेकर आए थे। इन्होंने अपने घरों में ही बाल्टी में गणेश की मूर्ति का विसर्जन किया है।